तो दोस्तों यार फिर आ गए हम लोग नए मिशन के साथ आपके लिए नई वीडियो लेकर। और यहाँ पर मेरे आते आते ट्रेसी कॉल आ गई। ट्रेसी मुझसे कह रही है कि यार तुमने मेरा सारा मामला ख़राब कर दिया। वो मामला क्या था दोस्तों, हमने इससे पहले वाली वीडियो में और उससे पहले वाली वीडियो में वाला मिशन पूरा किया था ट्रेसी के साथ, जिसमें हमने ट्रेसी को एक कंपनी से बचाया था जहाँ पर जो है हमारी बेटी यानी कि माइकल की बेटी ट्रेसी का यूज़ हो रहा था। तो इसी बात को लेकर ट्रेसी भी काफ़ी गुस्सा है, क्योंकि ट्रेसी को फेम चाहिए और जिसकी वजह से जो है वो जो है नाम कमाना चाहती है अपना और मॉडलिंग में नाम कमाना चाहती है। लेकिन ये बात जो है माइकल को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि ट्रेसी जो है ऐसा काम करे, लेकिन ट्रेसी ऐसा काम करना चाहती है और नाम कमाना चाहती है। तो इसी बात से जो ट्रेसी लेकर माइकल से काफ़ी गुस्सा है और जिसकी वजह से उसने कॉल की थी और थोड़ा बुरा भला भी कहा अपने डैड को यानी कि माइकल को। खैर कोई बात नहीं यार, हम चलते हैं डेव के पास। डेव के साथ हमने पिछला मिशन किया था, उसने हमें धोखा दे दी थी और मार दिया था। तो खैर अब उसी से मुलाकात करते हैं यहाँ पर और देखते हैं क्या बात होती है हम दोनों के बीच में। थोड़ा हो सकता है समझौते की बात होने वाली है हम दोनों के बीच में। Hey, Michael. David. Well, isn't this nice? You didn't tell me we were double dating. Sorry, guys. This burning hunk of love is all mine. Brilliant. Steve Haynes, amigo, but you probably knew that already. Sorry, your name tag must have fallen off. Oh, duh. I love it. I gotta remember to write that down and to shoot you in your head, you annoying dick. Andreas, taking notes? This stuff, whoa, pure magic. I should put it on my show. Have you seen my show? You mean how to dress like a salesman on a cheap golf weekend at a third-rate country club? So, well done with our friend, Mr. K. My pleasure. I love helping our government wage war, especially with itself. But you made a mistake. Did I, Cupcake? Why don't you keep your fucking voice down before I close your fucking windpipe? The joke stopped now, pal. You will show me and my team some respect. Maybe you could define team for me. Is that just the three of you? Or the greater FIB? Or the entire government? Because I'm tempted to argue that thus far, we haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect. And why didn't you start with me, genius? You got it, pal. We have received intel that they're keeping Mr. K at the local agency station. I just dealt with that guy. The agency is stepping up their questioning because of your moronic antics down at the coroner's office. We need to get him out of there before he blabs. I did what Agent Norton said. Then I guess you getting involved with a clapped out old agent who's been living off of past glories was your first mistake. You are my boy now, amigo. My career depends on this, and that's very important to me. So seeing as we're all boys now, that makes it important to you. Now run along, kids. See, there you go, Dave. You can teach an old dog new tricks. Let's go. The Bureau owns a lot out in East L.S., Covington Supplies off El Rancho. Can you take us there? Yeah, sure. Sounds nice and secluded. Kind of place you'd run an off-the-books operation, huh? So what? So I bet federal ain't on the deed, that's so. And we all like our federal government open and transparent. Except when closed and opaque suits you better. Hey, I'm just a puppy. You're the one pulling the strings. I don't understand you. I just drooled on myself. Tell me, Davey, you expense this ride to the taxpayer? तो दोस्तों यार डेव से बात हो चुकी है और हम आ चुके हैं उसी की कार में। अब डेव के साथ हम जा रहे हैं यार एक ऐसी जगह पर जिसका नाम है मीटिंग पॉइंट।
वहाँ पर हमें थोड़ी सी मीटिंग करनी है, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों यार आज बहुत दिनों बाद हमें फ्रैंकलिन और माइकल और ट्रेवर एक साथ मिलेंगे और काफ़ी मज़ा आने वाला है। चलो पहले यार फ्रैंकलिन कॉल आ रही है, इससे बात कर लेते हैं थोड़ा सा। और यार ये कह रहा है कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ यहाँ पर, तुम लोग आ जाओ और शायद तुम्हें मेरी ज़रूरत है तो तुम लोग आ जाओ पहले, फिर यार डिस्कस करते हैं थोड़ा सा मिलके। खैर यार काफ़ी मज़ा आने वाला है क्योंकि तीनों की मुलाकात होने वाली है काफ़ी दिन बाद, आज पूरे 10 साल से ज़्यादा हो चुके हैं तीनों की मुलाकात नहीं है एक साथ। और बेचारे तीनों जो है एक साथ दोस्त हुआ करते थे और आपस में मिशन किया करते थे। और सबसे पहला जो बैंक की रॉबरी करी थी जिस GT5 का जो पहला मिशन था वो तीनों ने साथ मिलकर करी थी और काफ़ी मज़ा आया था। उसके बाद से ये तीनों बिछड़ गए थे। माइकल और फ्रैंकलिन समझ रहा था कि ट्रेवर जो है ख़त्म हो चुका है, उसे गोली लग गई थी उस वाले मिशन के अंदर, तो लेकिन ट्रेवर ज़िंदा था। एक ऐसे इलाके में रह रहा था जहाँ पर जो है माइकल और फ्रैंकलिन नहीं पहुँच सकते थे, तो ट्रेवर की वापसी हो चुकी है लॉस सैंटोस के अंदर और वो अब काफ़ी मज़े के साथ जो है ट्रेवर और माइकल और फ्रैंकलिन के साथ जो है थोड़ा सा फ्रैंक होना चाह रहा है और अपनी शायद दोस्ती को वापस लौटाना चाह रहा है इन दोनों के साथ। अभी कुछ कह नहीं सकते यार, हो सकता है वो थोड़ी बदमाशी भी कर दे ट्रेवर, कुछ पता नहीं। आप लोग देखते हैं, देख ही सकते हैं कि ट्रेवर का ट्रेलर है काफ़ी ख़तरनाक है, वो किसी को छोड़ता नहीं है। तो खैर बहरहाल यहाँ पर हम आ चुके हैं और यहीं पर हमारा इंतज़ार हो रहा था। Who's that cagey motherfucker, huh? No, it's another cagey motherfucker, all right? Not you! Hey, T, enough with the faux political bullshit! Franklin, come on, you better take off. Really. Shit, I'm good. I ain't bailed. Whoa. What, am I detecting some sort of son I never had bullshit here, Mikey, huh? Hey, listen. If you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right? This fucker would eat his own kids. Like I said, Franklin, deranged. Yeah, and best friend. Exactly. That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. All right, guys, listen, this is the shot. I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay? Trevor, all I need you to do is fly me to the target. Franklin, you're gonna cover me from across the street. We're gonna make these assholes happy and we're gonna walk away from this thing clean. Got it? I got you. All right. And we do this and they help us spring Brad. Right? Yeah. We'll talk about Brad later. All right. I gotta change. You better grab a head start. Nice to meet you, homie. Yeah, whatever. The government gimp at last. Bite me. Let's go. All right, let's do this thing. We need to go to the agency headquarters downtown. तो दोस्तों यार काफ़ी मज़ा आने वाला है, तीनों में डिस्कस हो चुका है, तीनों में बातें हो चुकी हैं और इन लोगों को एक आदमी को बचाना है जो कि एक बिल्डिंग के अंदर है, किसी के कब्जे में है। तो इसी के साथ जो है तीनों ने प्लानिंग करी है कि ट्रेवर जो है इस प्लेन को उड़ाएगा, यानी कि जो आपको प्लेन दिख रहा है ये प्लेन जो है ट्रेवर उड़ा रहा है और माइकल ने अपने आप को पूरा सूट के साथ पहन लिया है और बंदूक रख ली हैं और पूरी तैयारी के साथ जो है इस प्लेन के अंदर बैठ चुका है, क्योंकि उसे काफ़ी मेहनत करनी होगी बचाने में और उसे ही जो है रोप से यानी कि रस्सी से बिल्डिंग के नीचे उतरना है और जो आदमी वहाँ पर फंसा हुआ है उसको बचाना है। और फ्रैंकलिन को इन लोगों ने काम दे दिया है कि तुम्हें सामने वाली बिल्डिंग से में रहकर जो है मुझे सेफ्टी प्रोवाइड करनी है, यानी अगर मेरे ऊपर कोई गोली चलाएगा तो तुम्हें उसको गोली चलानी है और उन लोगों को मारना है। तो यार काफ़ी ज़बरदस्त मिशन है, काफ़ी महंगा मिशन है, हो सकता है हमें इस मिशन से काफ़ी चीज़ें सामने देखने को मिल सकती हैं और काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो आप लोग देखते रहिए कंटिन्यू और एंड तक वीडियो देखिएगा ताकि काफ़ी मज़ा आए इस मिशन के अंदर, मुझे ही मज़ा आएगा अगर आप लोग एंड तक देखेंगे और आपको भी शायद यार मज़ा ही आएगा, क्योंकि हम लोग खेल रहे हैं GT5, ये कोई आम बात नहीं है, काफ़ी अच्छा गेम है, काफ़ी इसके चर्चा हैं आजकल। तो खैर PUBG तो बैन हो चुका है, तो आप लोग यार GT5 भी खेलिए, काफ़ी मज़ा आता है इसके अंदर खेलने में, जैसे मुझे मज़ा आ रहा है। काफ़ी मिशन भी पूरे कर चुका हूँ मैं और मैंने सब मिशन आपके साथ शेयर कर दिए हैं। तो खैर यार हम चल रहे हैं प्लेन के अंदर, काफ़ी दूर है मेरे ख्याल में वो बिल्डिंग,
और वो सामने वाली बिल्डिंग आप लोग देख रहे हैं शायद वहीं पर ही हमें जाना है और वहीं से हमें नीचे उतरना है। वहीं पर ही वो हमें आदमी मिलेगा जो कि किसी के कब्ज़े में है। वो आदमी कौन है यार अभी तो हमें पता नहीं, हमें बस काम मिला हुआ है कि एक पार्टी ने हमें काम दिया है तो उसी काम को जो है हम ये काम अंजाम दे रहे हैं, फ्रैंकलिन, माइकल और ट्रेवर। आज काफ़ी दिन बाद यार दोस्तों, काफ़ी टाइम बाद तीनों आपस में मिशन कर रहे हैं। तो खैर बहरहाल मैं पहुंच चुका हूं उसी जगह पर और ये माइकल जो है नीचे उतरेगा बिल्डिंग से और इसको जो है स्लोली स्लोली बिल्डिंग से नीचे उतरना है। पूरा नहीं उतरना दोस्तों, एक ऐसा अपार्टमेंट है, ऐसा ब्लॉक है जिसके अंदर जो है वो आदमी उनके कब्ज़े में है तो उसी ब्लॉक के ऊपर जस्ट हमें जाना है ताकि ज़रूरत पड़ने पर हमें उस ब्लॉक के अंदर घुस सकें और शीशे को तोड़कर। तो यार चलते हैं स्लोली स्लोली, और यार दोस्तों आप स्लोली जाइएगा क्योंकि अगर आप तेज़ जाएंगे तो यहाँ के जो एजेंट्स हैं वो आपको देख सकते हैं जिसकी वजह से आप मर सकते हैं और वो आपको कभी भी शूट कर सकते हैं। तो यार बहुत ही चौकन्ना रहना पड़ेगा, सावधानी के साथ जो है नीचे उतरना पड़ेगा। वो लोग जो है देख सकते हैं हम लोगों को और काफ़ी यार हो सकता है नीचे है, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हूँ। मुझे अभी तक तो कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा जहाँ पर किसी को आदमी को कब्ज़े में कर रखा हो, तो हो सकता है शायद वो और नीचे हो। तो थोड़ा सा यार देखते रहिए कैसे यार चलते हैं नीचे की तरफ। और ये क्या है, ये रहे वो लोग, तो इन लोगों ने इस आदमी को कब्ज़े में कर रखा है। इस आदमी का क्या नाम है यार पता नहीं अभी। तो यार ये लोग इसको टॉर्चर कर रहे हैं काफ़ी, ये लेडीज़ बड़ी मक्कार है इसको टॉर्चर कर रही है यार दोस्तों। बताओ एक लेडीज़ टॉर्चर कर रही है आदमियों का सहारे लेके। अरे भैया इसकी उंगलियाँ तोड़ दी यार, वो नो नो नो, काफ़ी गहरा टॉर्चर हो रहा है यार। मुझे भी डर लग रहा है देख देख के, लग रहा है इसका हाथ भी तोड़ने वाली है। ओहो तो हाथ भी तोड़ने वाली है, इससे पहले यार हाथ तोड़ती माइकल ने उसको बचा लिया है दोस्तों। और इससे पहले कि वो कुछ करे हम चलते हैं फ्रैंकलिन की तरफ, और फ्रैंकलिन ने जो है सबको उड़ाना शुरू कर दिया है गोली से क्योंकि फ्रैंकलिन को हमने काम दे दिया था कि तुम्हें सामने वाली बिल्डिंग से जो है शूट करना है लोगों को और मेरी सुरक्षा करनी है। तो यहाँ पर भी जो है फ्रैंकलिन के ऊपर गोलियाँ चलना शुरू हो गई हैं, तो खैर कोई बात नहीं यार गोलियाँ चलने देते हैं, हम भी इसको नहीं छोड़ने वाले इन लोगों को। चलो यार फिर अब माइकल के पास ही चलते हैं और लोगों को शूट करते हैं क्योंकि फ्रैंकलिन के लिए थोड़ा सा मुश्किल था शूट करना इन लोगों को। तो अब माइकल ही इन लोगों को जो है मार रहा है, माइकल के पास छोटी सी बंदूक है, इस बंदूक से ही थोड़ा सा काम अच्छा कर रहा है लेकिन ये भी। और ये देखिए आप लोग कैसे इन लोगों को मार रहा है और उस आदमी को भी हाथ में लिए हुए है। तो यार आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया काम कर रहा है माइकल। ये काम करना दोस्तों आसान नहीं होता है कि किसी आदमी को आप हाथ में लिए हों और आप गोली भी चला रहे हों, काफ़ी मुश्किल काम है। तो यहाँ पर ट्रेवर रेडी हो चुका है इन लोगों को खींचने के लिए ऊपर, और ट्रेवर ने जो है इन लोगों को अपने ऊपर यानी कि प्लेन के अंदर बिठा लिया है। अब यहाँ पर काम शुरू होता है फ्रैंकलिन का, अब वो शूट करेगा इन प्लेन्स को क्योंकि यार बहुत सारे जो ये जेट प्लेन है यार, पता नहीं कौन सा प्लेन है, हेलीकॉप्टर है क्या है जो भी है, ये पीछे पड़ चुके हैं किसके दोस्तों, ट्रेवर के। यानी कि ट्रेवर, माइकल और वो आदमी एक ही हेलीकॉप्टर के अंदर हैं। अब वो भाग रहे हैं दोस्तों, तो हमें थोड़ा सा शूट कर लेते हैं और गिरा देते हैं, फिर वापस माइकल के पास चलेंगे। तो अभी तो यार कोई नज़र नहीं आ रहा, चलो यार माइकल के पास ही चलते हैं और इसी के साथ जो है शूट करते हैं लोगों को। तो यार गोलियां चलाना मैंने शुरू कर दी हैं और काफ़ी ख़तरनाक तरीके से, और ये मुझे इन लोगों को छोड़ना नहीं है क्योंकि यार ये लोग मुझे मार सकते हैं। तो यार काफ़ी फिल्मी स्टाइल हो रहा है, एकदम शूटिंग वाला स्टाइल हो रहा है कि पीछे यार प्लेन चल रहे हैं दो दो और माइकल, ये गोलियां देखिए दोस्तों कैसी कंटिन्यू गोलियां चला रहा हूँ मैं और रेस्ट नहीं ले रहा हूँ बिल्कुल भी, और देखिए कैसे जो है ये बुलेट निकल निकल के भाग रही है, काफ़ी मज़ा आ रहा है मुझे यार गोलियां चलाने में। तो यार आप भी यार मज़ा लीजिए इस गेम का और हमारे साथ वीडियो को देखते रहिए। भाई यार उसने तो यार काम ही ख़राब कर दिया पूरी यार टीम का, पूरे जो कहते हैं हेलीकॉप्टर थे उन दोनों को जो है मार दिया है, और अब शायद मेरे ख़्याल में कोई नहीं आने वाला, इतने ही थे बस। खैर इन लोगों में इतनी ही ताकत थी
और हमारा काम हो चुका है पूरा। अब हम चलते हैं उसी जगह पर जहाँ से हम लोग आए थे, वहीं पर ही चलते हैं। और वहीं जाके जो आदमी को हमें किसी के हवाले करना होगा, क्योंकि एक पार्टी ने काम दिया था और उस पार्टी का काम हमने बखूबी निभाया है। बहुत ही काबिल तारीफ काम था और बिल्कुल आपस में इन तीनों ने एक दूसरे को काफ़ी कंपनी दी है। इतने दिनों बाद ही मिले हुए हैं, लेकिन इनकी दोस्ती में कोई कमी नहीं आई है। आज भी जो है ये एक साथ काम करते हैं, काफ़ी अच्छा काम करते हैं। आप लोगों ने खुद देखा कि फ्रैंकलिन ने अपना काम अच्छे से किया, माइकल ने भी अपना काम बहुत अच्छे से किया है, और ट्रेवर तो जो हेलीकॉप्टर है वो उड़ा ही रहा है। काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने अपना हेलीकॉप्टर उड़ाया है। तो यार दोस्तों, शायद ये वही जगह है जहाँ पर हमारी मुलाकात हुई थी तीनों की और मीटिंग हुई थी। तो हम उतर लेते हैं यहीं पर ही अब, इससे पहले कि कोई आदमी और आ जाए, और उस आदमी को हमें उनके हवाले करना होगा। तो उनके हवाले कर देते हैं दोस्तों, और फिर देखते हैं क्या होता है आगे वाले मिशन के अंदर। तो मेरे ख्याल में शायद हमारा जो है इसी के साथ ही हमारा मिशन पूरा हो जाएगा। तो ये लोग रहे वो जो उस आदमी का इंतज़ार कर रहे हैं। जो हमारी डेव के साथ दोस्तों जो मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में यही हुआ था कि हमें इस आदमी को बचाना है। तो डेव ने मुझे काम दिया था, खैर मैंने उसका काम कर दिया है, शायद अब मेरा साथ दे सकता है। तो मैंने इस आदमी को उनके हवाले कर दिया है, ये लोग भी उसे किडनैप करके ले जा रहे हैं। अब इस आदमी का क्या काम होगा दोस्तों, मुझे कुछ नहीं पता। आप लोग जो है अगली वीडियो में देखिएगा कि क्या होने वाला है, क्या जो है मज़े आने वाले हैं। तो अभी तो खाली अनुमान लगा सकते हैं। और ये माइकल भी जा चुका है, और ये ट्रेवर भी शायद मेरे ख्याल में चला जाएगा अपना हेलीकॉप्टर लेके। और ये देखिए दोस्तों, माइकल का स्टाइल देखिए कैसे जो है दूसरी ड्रेस में आ चुका है ये। और यहाँ पर दोनों में बातें चल रही हैं, थोड़ा सा डिस्कस हो रहा है। यार काफ़ी अच्छा काम किया है। तो ड्राइवर बोल रहा है कि यार कोई बात नहीं, हम ये सारी प्रॉब्लम्स हम एक साथ मिलकर सॉल्व करेंगे, और ये काफ़ी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं। प्रॉब्लम्स का दोस्तों मतलब है कि काफ़ी मिशंस हमारे पास आने वाले हैं। तो ड्राइवर ने बोल दिया है कि हम सब जो है इसका मुकाबला एक साथ करेंगे, तो डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, तुम फिक्र मत करो। खैर ड्राइवर जा चुका है अब, और यहाँ पर हम भी फ्री हो गए। और इसी के साथ ये हमारा मिशन था, ये मेरा मिशन भी पूरा हो चुका है। तो यार दोस्तों, अगली वीडियो मिलते हैं अगले मिशन के साथ, तब तक के लिए बाय।